यह है वो चिड़िया जो सच में आसमान की रानी कहलाती है। इसका नाम है कॉमन स्विफ्ट, एक ऐसी चिड़िया जो लगभग कभी जमीन पर नहीं उतरती। वैज्ञानिकों ने जब इसे ट्रैक किया तो एक हैरान कर देने वाली सच्चाई सामने आई। यह चिड़िया बिना जमीन को छुए लगातार 10 महीने तक हवा में उड़ती रही। ये हवा में ही सब कुछ कर लेती है, कीड़े पकड़कर खाती है, नदियों के ऊपर से उड़ते हुए पानी पी लेती है और यहाँ तक कि हवा में ही सो भी जाती है। सोने के लिए यह पहले ऊपर उड़ती है और फिर धीरे धीरे नीचे ग्लाइड करते हुए अपना आधा दिमाग बंद कर देती है, जैसे कोई ऑटो पायलट मोड पर हो। लेकिन इसकी एक कमजोरी है जमीन, क्योंकि इसकी टांगे बहुत कमजोर होती हैं और अगर गलती से ये जमीन पर उतर जाए तो दोबारा उड़ नहीं पाती। सच में ये चिड़िया धरती की नहीं आसमान की बनाई हुई लगती है। लाइक जरूर कर देना।